हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू इलेक्ट्रिक नेशन। जल्द ही हमें टाइट्रॉन की तरफ से आने वाली इलेक्ट्रिक सेमी ट्रक इंडियन रोड्स में देखने को मिलने वाली है। ये बात अब 100% कंफर्म हो चुकी है। ट्राइटॉन ईवी यूएस की कंपनी है जिसके सीईओ एंड को फाउंडर हैं हिमांशु पटेल, जो कि एक इंडियन है। ट्राइटॉन ईवी को टेस्ला का एक बहुत बड़ा राइवल माना जा रहा है। हाल ही में इस कंपनी को साउथ इंडिया की सबसे बड़ी ऑटोमोटिव डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी तलवार ऑटो गैरेज की तरफ से 2000 टाइट्रॉन ईवी सेमी ट्रक्स का ऑर्डर मिला है। 2000 इलेक्ट्रिक ट्रक जिसकी टोटल वैल्यू है 300 मिलियन यूएस डॉलर। अगर इसे आईएनआर में कन्वर्ट करें तो ये इतना बड़ा नंबर है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ट्राइट्रॉन ईवी ने इस डील को पब्लिकली अपने सोशल मीडिया में भी शेयर किया है। इन सेमी ट्रक्स की डिलीवरी 1 साल बाद के लिए शेड्यूल कर दी गई है। हिमांशु पटेल ने कहा है कि तलवार इंडस्ट्रीज कमर्शियल इंडस्ट्रीज क्लाइंट को ये ट्रक्स सप्लाई करने वाले हैं। ये सभी सेमी ट्रक्स साउथर्न स्टेट्स जैसे कि केरला, तेलंगाना, तमिलनाडु, कर्नाटका और हैदराबाद में सप्लाई की जाएगी। ये सभी ट्रक्स जो कि इंडिया में एक्सपोर्ट हो रही हैं, ये सारी की सारी मेड इन यूएस होने वाली हैं। वैसे तो ये ट्रक अभी यूएस मार्केट में भी नहीं आई हैं, लेकिन इसका इंडिया आना कंफर्म हो गया है। कंपनी ने इस ट्रक के सारे स्पेक्स नहीं बताए हैं, फिर भी मैं आपको थोड़ा बहुत समरी बता देता हूँ। यहाँ पर हमें 300 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पे हाइड्रोजन फ्यूल सेल जनरेटर भी होगा जो कि बैटरी को पावर देगा। इसकी रेंज अप्रॉक्सीमेटली 483 किलोमीटर होगी और 10,000 kg इसकी टोविंग कैपेसिटी होने वाली है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये छोटी सी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ अब आपसे अपनी अगली वीडियो में।